अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मेरा नाम है मोहसिन। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे। तो फ्रेंड, आज फिर एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ यूट्यूब पर आया हूं। तो इंशाल्लाह ये वीडियो आपको काफ़ी मज़े की होगी। तो फ्रेंड, इस वीडियो में मैं बताने लगा हूं कि इस एप्लीकेशन के बारे में, इसका क्या काम है। तो आपको नाम देख के ही समझ लग गई होगी, ये है एलिमेंट्स रिंगटोन्स। जी हाँ फ्रेंड, आप एलिमेंट की कोई भी रिंगटोन इसमें से सेट कर सकते हैं अपने मोबाइल के लिए। और आपको किसी जानवरों की आवाज़ का नहीं पता तो इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करो और इसमें से हर जानवरों की आवाज़ रिकॉर्ड है। जी हाँ फ्रेंड, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से इजीली इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। और इसका मैं कुछ इंट्रो आपको दिखाने लगा हूँ। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगेगी। तो फ्रेंड, चलते हैं वीडियो की तरफ। तो इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल इंटरेस्ट फॉर यू को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकॉन पर भी क्लिक कर दें, जिससे मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो फ्रेंड, इस एप्लीकेशन को हम करते हैं ओपन। सिंपल ही मुर्गे की शक्ल में एक लोगो आया और इसके बाद यहाँ पर काफ़ी सारे एलिमेंट मौजूद हैं जो आपने कभी देखे भी नहीं, वो इस एप्लीकेशन में मौजूद हैं। आप उनकी आवाज़ें इसमें से सुन सकते हैं। तो मुझे इस एप्लीकेशन से बहुत हेल्प मिली है और बहुत ही मज़े की एप्लीकेशन है। इससे मैं हर जानवर की आवाज़ को सुन सकता हूँ कि वो किस तरह बोलता है। इसका तमाम जानवरों की आवाज़ें देख सकते हैं। यहाँ पर पहले ऑप्शन है ऑल एलिमेंट्स, उसके बाद ये अलग अलग जानवरों के नाम है जो जिसकी टून आपने सुननी है वो इसमें से ले सकते हैं। जैसे कि ये वाटर एलिमेंट, ये जानवर पानी में रहने वाले जानवर हैं। तो इसमें जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो इसकी आवाज़ आप देख सकते हैं, कभी आपने सुनी भी नहीं होगी, फिर भी इसमें से हर जानवर की आवाज़ को आप सुन सकते हैं। तो फ्रेंड, इसमें से मैं सिंपल ही आपको यहाँ से लाइन की सुना देता हूँ जो कि हर किसी ने सुनी हुई है। तो लाइन की आवाज़ से आपको पता लग गया होगा ये रियल एप्लीकेशन है। ठीक है, इसके बाद एलिफेंट। तो सिंपल सी वही सब कुछ है और सिर्फ हमारा ना आप इसे डाउनलोड करें और हर एलिमेंट की आवाज़ अपने तौर पर सुनें। तो फ्रेंड, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से इसे ओपन कर सकते हैं। ये है फॉक्स। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं कि इसकी आवाज़ किस तरह थी और किस तरह की इसकी रिंगटोन है। ये अपने मोबाइल पे भी आप सेट कर सकते हैं, वो तरीका भी मैं बता देता हूँ। यहाँ पर आ जाती है चिड़िया की आवाज़ है। तो यहाँ से जैसे ही मोबाइल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर रिंगटोन आ जाएगी। यहाँ पे कॉल, रिंगटोन और एसएमएस, ये आप तीनों में से जिस मर्जी को सेट कर सकते हैं। यहाँ से करेंगे अलाउ और यहाँ से अलाउ। तो फ्रेंड, ये होगी हमारी मैसेज पर सक्सेसफुल। तो इसी तरह आप सेट कर सकते हैं अपने रिंगटोन पर भी और कॉन्टैक्ट रिंगटोन पर भी और एसएमएस पे। मैंने एसएमएस पे इसे सर्च किया लेकिन मेरे पास अभी एसएमएस नहीं कोई आ सकता, तो मैंने इसलिए आपको चेक नहीं कराया। बाकी आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें और इससे हर जानवर की आवाज़ आसानी से सुन सकते हैं। तो फ्रेंड, ये कैमल जो भी जानवर हल्की सी आवाज़ में भी बोलता है उसकी भी यहाँ पर क्लियर आवाज़ है यहाँ पे। तो फ्रेंड, उम्मीद है कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो फ्रेंड, वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर न्यू आए हो तो सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकॉन पर भी क्लिक कर दें। तो इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अल्लाह हाफिज़ फ्रेंड, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।